उजबिल्ल हमन शैतरम बसमिल्लर रही रौँ। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है और नबी करीम हज़रत महमद मुतफ़ा सल्ह वसलम पर बेहद रुद्लम अल्लामक नाजरीन आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल की जाना मैं कौन नाजरेन कराम आज की इस वीडियो में हम आपको जिस बुजुर्ग हस्ती के मज़ार अकदस की ज़्यादत करवा रहे हैं उनका नाम है हज़रत वासिफ अली वासिफ रहमतुल्लाह ला और नाजरेन कराम आपको बताते चलें कि ये मजार अकदस पाकिस्तान के सूबे पंजाब के शहर ज़िला लाहौर में वाक़ है नाजरन कराम हम इस वक्त हजरत वासफ़ अली वासफ रम के मज़ार अक्दस की आपको ज़्यारत करवा रहे हैं इस वक्त मजार के अंदर हम मौजूद हैं ये नाजरन कराम हज़रत वासफ़ अली वासफ़ के मजार अकदस की ज़्यादत कर सकते हैं इसी के साथ नाजरेन कराम आपको बताते चलें कि हज़रत वासफ अली वासफ़ रहल्ल 15 जनवरी उन्नीस को पैदा हुए हज़रत वासफ़ अली वासफ़ रहमुल्ल की जाय पैदाइश तहसील शाहपुर है जो कि ज़िला ख़ुशाब की एक तहसील है मगर नाज्रन कराम आपको बताते चलें कि शाहपुर ज़िला हुआ करता था और ख़ुशाब एक तहसील नाजरन कराम आपको बताते चलें कि हज़रत वासफ़ अली वासफ रहम्ल के वालद माजिद का इसमें ग्रामी मलक मोहम्मद आरिफ साहब था मलिक आरिफ साहब का ताल्लुक वहाँ के कदीम और मोजि अवान कबीले से था अवान कौम की एक मुमताज़ शाख कुंडान से उनका ताल्लुक़ था नाज्रन कर मुस्ंद तवारीख़ के हवाला से बात साबित है कि अमान कौम का सिलसिला नसब हज़रतली करमल क़रीम से जा मिलता है ख़ुशाब में कुंडान ख़ानदान के अफरा इकट्ठे रहते थे उस जगह को मोहल्ला पुंडावाला कहते हैं नाजरीन कराम सत्रह सौ उनहत्तर में उस कबीले के एक फर्द मोहम्मद जमाल ने यहाँ रिहाइश इख्तियार की उनकी सातवीं पुश्त से किबला वासिफ साहब अलैह पैदा हुए मोहम्मद जमाल तक वासिफ़ साहब का शिजरा नसब इस तरह बनता है वासीफ़ अली वासीफ़ वल्द मोहम्मद आरिफ, वल्द मोहम्मद अशरफ़ वल्द गौस मोहम्मद, वल्द खैर मोहम्मद, वल्द घीबा खान वल्द नूर मोहम्मद, वल्द मोहम्मद जमाल अवान नाजरिन करतदाई तालीम खुशाब में हासिल की यकम जून उन्नीस को गवर्नमेंट हाई स्कूल ख़ुशाब से मिडल का इम्तहान पास किया उसके बाद आप अपने नाना के पास झंग चले गए वो एक मुमताज़ माहिर तालीम थे और जवानी में कायद अज़म रम्हि के ज़ेर निगरानी अमरतसर में मुस्लिम लीग के लिए काम कर चुके थे आप रहमत ल्ल के वाल साहब ने फ़ैसला किया कि बकिया तलीम आपको जंग में दिलवाई जाए जंग में दौरान तालीम आपके जौहर खूब खुले और एक शानदार तालीमी कैरियर का आगाज़ हुआ आप रहमत लि फरमाया करते थे कि तालिबे इल्मी के ज़माने में मुकाबले की ऐसी धुन समाई हुई थी कि हम फर्स्ट आना अपना हक़ समझते थे मैट्रिक यक़म नवंबर 1944 को गवर्नमेंट हाई स्कूल झंग से हुई उस वक्त बोर्ड की बजाय इम्तहान पंजाब यूनिवर्सिटी लिया करती थी आपने रोल नंबर छब्बीस चार सौ बहत्तर के तहत इम्तहान दिया और फर्स्ट डिवीज़न हासिल की उसके बाद एफ ए दो जनवरी 1948 को गवर्नमेंट इंटरमीडिएट कॉलेज झंग से पास किया पंजाब यूनिवर्सिटी के उस इम्तिहान में रोल नंबर अठहत्तर जीरो नौ के तहत फ़र्स्ट डिवीज़न हासिल की उसके बाद बीए 19 दिसंबर उन्नीस को गवर्नमेंट कॉलेज झंग से पास किया और बी ए रोल नंबर ग्यारह सैंतीस के तहत पास किया और उस मरतबा भी फर्स्ट डिवीज़न हासिल की नजरिन कराम ये वो ज़माना था जब सेकेंड डिवीज़न तो दूर की बात थी बी ए पास करना भी बहुत बड़ी बात समझी जाती थी आप नहाय खूबसूरत थे दराज कद थे और एक मज़बूत जिसम के मालिक थे दूसरी गेमें भी खेलते थे मगर स्कूल और कॉलेज में बाकायदगी से हॉकी खेला करते थे हाकी के बहुत अच्छे खिलाड़ी थे सन उन्नीस सौ में आपको हॉकी हाकी में उसने कारकर पर इनाम दिया गया उसके अलावा मुख्तल सरगर्मियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे उसी कॉलेज की उन्हीं गुणागू गुन सरगर्मियों की वजह से उन्नीस सौ उनचास में आपको एवार्ड ऑफ आनर दिया गया सत्ताईस सितंबर उन्नीस सौ चौवन को आपको वेस्ट पाकिस्तान पुलिस ट्रेनिंग का एजाज़ी सर्टिफिकेट जारी किया गया जिसमें उनकी ट्रेनिंग और खिदमत को सराहा गया उसके बाद पंजाब यूनिवर्सिटी से अंग्रेज़ी अदब में एम ए उस दौरान आप गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में पढ़ते थे और हॉस्टल में रहा करते थे कॉलेज मैगज़ीन जिसका नाम रावी था उसमें आपने कई मजामी भी लिखे थे नाजरन कराम आपको एक और बात बताते चलें कि हज़रत वासफ अली वासफ की शादी देर से हुई थी उसकी वजह साफ ज़ाहिर थी हज़रत वासफ़ अली वासफ की तबीयत पर दरवेशी और जज्ब का रंग गालिब था कसरत ज़िक्र से हर वक्त चेहरा दमकता रहता था उस सूरत में मामूलती ज़िंदगी की तरफ कब ख्याल जाता है अपने खैर खवाहों और वालदेन के पैदर पै असरार की वजह से शादी पर रजामंद हो गए 24 अक्टूबर 1970 सौ सत्तर मुताबिक शाबान तेरह सौ नबे हिजरी बरोज़ हफ्ता शाम आप रहमत लाई की सिहराबंदी की गई और फिर बारात जोहराबाद के लिए अगले रोज़ रवाना हो गई सबसे पहले आप रहा के यहाँ एक बेटे की विलादत हुई नाम काशिफ़ महमूद रखा गया उसके बाद तीन साहिबजादियाँ हैं तबीयत में एक ख़ास वाज़ ख़ुद कम लिखते या बोलते थे जब कोई सवाल आपके सामने किया जाता तो उसके मुताबिक गोया हुआ करते थे एक शख़्स ने अज़रा मजाक कहा कि आप शायरी नहीं कर सकते ये मुश्किल काम है उस रात आपने तीन सौ अशार लिखे उसके अलावा मुख्तलिफ अखबारों और जराइद में आपका कलाम छपा करता था चंद असहाब के असरार ये कलाम जमा किया गया और आरिफ नौशाही से किताबत कराई गई तो आपकी पहली तसनीफ़ मंजर आम पर आई ये उन्नीस सौ सतासी की बात है मजमु कलाम का नाम शब चराग रखा गया उसमें आपके कॉलेज के ज़माने की एक नहायत और शिकवा और जलाल जमाल से मरके फ़ोटोग्राफ भी थी उसकी तकरीब रोनुमाय में आप रहमत बहुत से अक़ीदतमंद और अहले इलम हजरा शामिल हुए इन शाजरन कराम जल्द एक नई वीडियो के साथ हाज़र होंगे वीडियो पसंद आने की सूरत में हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को क्लिक करें ताकि हमारी आइंदा आने वाले मज़ीद मालूमती वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहें हमारे इस चैनल को अपने दोस्तों के साथ अजीज़ों के साथ भी शेयर करें अल्लाह ने